राम राम जी सारे ने सुबह की राम राम। भगवान के दर्शन कर लो। जय श्री श्याम। ये छोटा सा मेरा लड्डू गोपाल है। जय श्री श्याम। राधे राधे। गुल्लू के पापा रंग करन लाग रहे हैं। बुखार चढ़ रहा है, 2-3 दिन हो गए जोर का, खांसी जुकाम। फिर भी रात और दिन लागे रहे। पहला रंग रिपेयरिंग करी, फिर रंग पेंट करया, लड़ी लगाई और ये रंग करन लाग रही हैं। बारली का थोड़ा सा होया है आगे आगे। दिन रात मेहनत करने लग रही। इनका तो बस जुनून हो रहे हैं, करना है। किसी टाइम भी लाग जाएंगे। सुबह वक्त 4 बजे, चाहे रात ने 12 बजे। ये देख लिया गोलू, खांसी जुकाम में गुच हो रहा है जमा। क्या खाने लग रहा है बेटा? चाह में गिर के बिस्कुट खाओगा, दूध के साथ ना खाओ बिल्कुल भी। चाह में गिर के खाऊंगा मम्मी। राम राम कर दे हाथ जोड़ के। राधे राधे। उनको श्याम बाबा पे जाऊंगा मैं। अच्छा, क्यों रहते रहे? अच्छा, दवाई दुआ के लानी पड़ेगी आज इसती। नहीं तो लिया भी रखी है पहले की दरी है। ले अभी तो कौन दवाई हो, ठंडा पानी में ना ले। या तनवी लेट रही। ये इसके पापा हैं, बुखार में तपन लाग रहे हैं। ले मन रंग करने दे। मन कहूँगी बुखार उतरा पच्छा कर लियो। बेरा को नहीं काम करने की बस नू रही जाए, कर लियो मैं, कंप्लीट कर दियो सारा। ठीक है नू तो अच्छी बात है, घर चमकाना भाई। घर एक मंदिर हो है। ठीक है जी, राम राम जी सारे ने। दिवाली आ गई, दिवाली पे तो घर साफ सुथरा करना ही चाहिए, रंग पेंट लड़ी लगानी चाहिए। गोलू देख लियो किस तरह हाथ भर रखे हैं। ठीक है जी, राम राम सारे ने। दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं एडवांस में। सबने बधाई हो दिवाली।